राष्ट्रीय युवा दिवस की आप सभी को हार्दिक बधाई। मेरे संदेश में एक कुछ पंक्तियां हैं। उत्तिष्ठ भारत, अविलंब उठो, उन्नत पथ पर सुदृढ़ तुम डटो। यदि अब भी मुख तुम मोड़ोगे, विनाश द्वार तुम खोलोगे, मानवता लेगी अंतिम श्वास, राजनीति देश को लेगी ग्रास, समाज बिखर सब जाएगा और देश गर्त में जाएगा। तो उठो संभालो अपना देश, जहां रहे न कोई व्यक्ति विशेष, जहां सब समान सब सुखी रहे, नहीं रहे समाज में कोई द्वेष, जहां बहनों का हो सम्मान, माता का आशीष मिले, बस ऐसा भारत नब्बे खिले। यही युवा दिवस पर आप सभी से उम्मीद आशा और अनुरोध। गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम यहाँ यूथ डे के रूप में स्वामी विवेकानंद की जयंती के ऊपर उपलक्ष्य में हम यहाँ पर मना रहे हैं। स्वामी विवेकानंद एक प्रतिभा के धनी थे। वह उनका जन्म 12 जनवरी 1863 में हुआ। उनके पिता हाईकोर्ट के अच्छे वकील थे। माता भुवनेश्वरी देवी एक शिव भक्त महिला थी। उन्होंने शिव भक्ति इतनी की कि शिव भगवान ने प्रसन्न होकर उनको बोला, आप क्या चाहते हो? उन्होंने कहा, मुझे एक प्रतिभा के धनी, एक चारों ओर मेरी कीर्ति फैलाने वाला पुत्र चाहिए। भगवान ने प्रसन्न होकर उन्हें एक पुत्र की प्राप्ति दी। उनका बचपन का नाम नरेंद्र था। नरेंद्र ने आगे चलकर उनका नाम विवेकानंद हुआ। वह एक बार शिकागो में भारत की ओर से विश्व धर्म महासभा में भारत की ओर से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया। अपने जीवन पर्यंत उन्होंने आध्यात्मिक शिक्षा पर बल दिया और आगे चलकर विवेकानंद प्रतिभा के धनी रहे। उनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। वह रामकृष्ण परमहंस के अच्छे शिष्य रहे। अंत में उनकी मृत्यु 4 जुलाई 1902 में हुई। धन्यवाद। It was a decision of Government of India. It was a decision of Government of India taken in 1994 to celebrate the birthday of great Swami Vivekananda 12 Janru as National Youth Day every year. The Government of India quoted that the philosophy of Swamiji and the ideas for which lived and worked could be a great source of inspiration for the Indian Youth Day. The theme of this year's festival is Yuva Utsah Naye Bharat Ka, which suggests the youth bring alive the celebration of new India. When you have work to do, boys, do it with a will. When you have work to do, boys, do it with a will. They who reach the top, boys, first must climb the hill. Do one thing at a time, and while doing it, put your whole soul into the exclusion of all else. Arise, awake, and stop not until the goal is achieved. This is the famous quote of Swami Vivekananda. The world celebrates the great monk Vivekananda's birthday anniversary on 20 January, who worked for the betterment of society. He played a very important role in the revival of India. Every year, January 12th is to recognize and honor the teachings of Swami Vivekananda, and we celebrate it as Youth Day. A youth can be the backbone of our nation. A youth can be mold the nation. There are millions of stars in the galaxy, but a youth can be a pole star who shows the way in the darkness. Swami addressed the youngsters and said, believe in yourself. The world will be at your feet. And he said, you are the hero. Arise, awake, and stop not until the goal is achieved. This is the famous quote of Swami Vivekananda. The world celebrates the great one Vivekananda's birth anniversary on 12th January, who worked for the betterment of society. He played a very important role in the revival of India.
Every year, January 12th is to recognize and honor the teachings of Swami Vivekananda, and we celebrate it as Youth Day. A youth can be the backbone of the society. A youth can mold the nation. There are millions of stars in the galaxy, but a youth can be the pole star who shows the way in the darkness. Swamiji addressed the youngsters and said, "Believe in yourself and the world will at your feet." He said, "You are the hero. All power is with you. You can do anything and everything for your goal. Take risk in your life to achieve your goal. If you win, you can lead. If you lose, you can guide." According to Swami Vivekananda, education is very important work in student life. Education for him means that process by which character is formed, strength of mind is increased, and intellect is sharp. As a result of which you can one day stand on one's own feet. Arise, awake, and stop not until the goal is reached. 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस है। प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। विश्व भर में सर्वाधिक प्रसिद्ध दार्शनिकों में से एक स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी 1863 को हुआ था। भारत सरकार द्वारा वर्ष 1984 में 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाए जाने की घोषणा यह करते हुए की गई थी कि स्वामी विवेकानंद के विचारों एवं आदर्शों को युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। इसके बाद वर्ष 1985 को हर वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। आज राष्ट्रीय युवा दिवस 2021 के दिन आइए जानते हैं स्वामी विवेकानंद के बारे में, ऐसी बातों को जानते हैं जो कि युवाओं के लिए आज भी प्रेरणा स्रोत है। स्वामी विवेकानंद हर बच्चे में आशा की किरण देखते थे, जो कि राष्ट्र के निर्माण के सही इस्तेमाल पर अत्यधिक बल देते थे। शिक्षा एवं शांति के साथ स्वामी विवेकानंद ने संपूर्ण विश्व के युवाओं को प्रभावित किया और युवाओं को प्रेरित किया कि वे अपना कंफर्ट जोन से बाहर निकले और जो भी वो पाना चाहते हैं उसके लिए प्रयास करके उसे प्राप्त करें। स्वामी विवेकानंद ने राष्ट्र के निर्माण में शिक्षा के महत्व को लेकर कहते थे कि युवाओं को सशक्त बनाने के लिए एक मूल साधन है, उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। स्वामी विवेकानंद बड़े ही प्रतिभा के धनी थे। उन्होंने युवाओं को संगठित कर भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार और युवाओं में एक शक्ति जोश भरने का काम किया। एक बार वो अमेरिका में शिकागो के शहर में अपनी धर्म और संस्कृति का प्रचार करने के लिए गए थे, तो उन्होंने अपने अभिभाषण में संबोधित भाई और बहन कहकर संबोधित किया और वहाँ पर जो सभी लोग बैठे हुए थे उन्होंने बड़ी जोश के साथ तालियों की गड़गड़ाहट के साथ स्वामी विवेकानंद जी का उत्साहवर्धन किया और स्वामी विवेकानंद जी के विचारों से प्रभावित होकर के वो वहाँ के लोग स्वामी जी के शिष्य बन गए। उनमें एक वहाँ की लेडीज थी मार्गेट एलिजाबेथ नोवेल, जिन्होंने स्वामी जी ने भारत आकर उनका नाम भगिनी निवेदिता दिया। थैंक यू।